आज हमारे पास एक मैम आती है एमआई नोट 5 प्रो फ़ोन लेकर के जिनके चार्जिंग पोर्ट में डस्ट की वजह से प्रॉपर चार्जिंग कनेक्टिविटी नहीं ले रहा था। केबल्स प्रॉपर ना ही अंदर जा रहा था और अपने आप ही चार्ज डिस्कनेक्ट होता था। तो उनको लगा मेरा पोर्ट ख़राब है। तो उनको मैंने बताया कैसा जल्दी पोर्ट नहीं ख़राब होता तो सर्विस का दिक्कत है, डस्ट उसकी इस वजह से मैं क्लीन कर देता हूँ और सही चलेगा। तो फाइनली मैंने क्लीन कर दिया, प्रॉपर चार्जिंग वार्जिंग सही दे रहा था। तो आप सबको जानकारी के लिए मैं बता दूँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन 3 साल 4 साल 2-3 साल चलते हैं तो उसके फ़ोन में चार्जिंग पोर्ट में ना डस्ट घुस जाने की वजह से हमारे केबल प्रॉपर तरीके से कनेक्टिविटी अंदर नहीं जा पाता, ना ही हम चार्ज कर पाते। हमें लगता है हमारा चार्जिंग पोर्ट खराब होता है, तो ऐसा कुछ नहीं होता। प्लीज़ कभी इस तरह का दिक्कत हो तो नियर बाय जा करके मैकेनिक पे सर्विस करा लें, प्रॉपर क्लीन